Hello dear students, I am Varun Nishad from LPM school. In this video, we are discussed about the revised the summary of chapter 1, that is matter in our surrounding. Dear students, we are discussed about the chapter, that is matter in our surrounding, with the various aspects and various topics, that is from the definition of matter and particular nature of the matter that contain matter are made up from very very tiny particles. Matter are particles of matter have a space between them. Particles of matter are attract to each other, and after that we are discuss about the interconvergence state of matter. And during the interconversion of the state of the matter from solid to solid to liquid, and liquid to gas, and gas to solid, and directly solid to gas. So these interconversion of the matter from one state to another state of matter, these called a special term like fusion, vaporization, or deposition, or solidification, or sublimation. And these terms are discussed one by one, and after that we concluded the summary of chapter 1, that is matter in our surrounding. So first thing is that what is the matter? Again repeat that matter, anything that have occupied space and possesses some mass and volume, that is called matter. And matter are existing generally three state, that is solid, liquid, and gas. But in extreme condition, there is a two gases, two states are also mentioned, that is plasma and Bose-Einstein condensate. Bose-Einstein condensate. It is an example of solid, any solid substances which cover the proper space in the universe, that is called solid. Liquid, that is it may be all liquid coming into the liquid state of matter, and gas, all gases are coming in this state of matter, that is gaseous state. The plasma is state of matter when the gaseous molecule get ionized. That's called, and then the gaseous molecule are behave like the charged particle. Suppose it is a gas molecule that are distributed in everywhere, and when these gaseous molecule acquire the charge on them, and it behave like plus minus and plus minus, that is called of plasma state. The signing of star signing of stars is an example of plasma state of matter. And Bose-Einstein condensate, state of matter, that is Bose-Einstein condensate, it and now it is realized as low temperature, medium, and high. यहाँ पे मैक्सिमम टेम्परेचर है, यहाँ पे मीडियम है, और यहाँ पे मिनिमम है. तो यहाँ पे जो कंडीशन रहती है किसी भी मैटर की, इस मैटर को बोलते हैं Bose-Einstein condensate. मैटर की इस कंडीशन को बोलते हैं Bose-Einstein condensate.
It is a typical form of state of matter that exists in the very very low temperature, extremely low temperature, and that's called Bose-Einstein condensate. प्लाज्मा जो सॉलिड लिक्विड जो गैस होते हैं, सॉलिड लिक्विड गैस जो मीडियम टेम्परेचर होता है, रूम टेम्परेचर होता है, रूम टेम्परेचर पे आपको थ्री स्टेट दिखाई देंगे, सॉलिड का भी दिखाई देगा, सॉलिड का भी रहेगा, लिक्विड का भी रहेगा और गैसेस का भी रहेगा. तो यहाँ पे मैंने मेंशन किया सॉलिड लिक्विड एंड गैस, सॉलिड लिक्विड एंड गैस एंड हियर इज द मेंशन द प्लाज्मा स्टेट. Plasma state. So in this way we can conclude that this fifth state of matter, that is solid, liquid, gas, plasma and Bose-Einstein condensate. तो plasma कहाँ पे exist करता है? Very very high temperature या extremely high temperature पे exist कर रहा है plasma state, और यहाँ पे extremely low temperature में Bose-Einstein condensate exist कर रहा है. और हम easily वे में से अपने तरीके से इसको देख सकते हैं, समझ सकते हैं. तो now we have to for next topic. Now interconversion is state of matter, state of matter. So interconversion is state of matter. First thing, the process is that Fusion. It is a process through which the solid directly converted into liquid. Now, what cause this fusion? Is fusion kya cause karta hai ki jo ye solid ke molecules hain, सॉलिड के मॉलिक्यूल जो टाइटली अरेंज्ड हैं, वेल अरेंज्ड हैं, ये कैसे चेंज हो जाते हैं इस स्टेट में? लिक्विड. When we supply the heat to the solid molecule, they start vibrating on their axis. ये अपने axis पे vibrate करते हैं. Axis like that, x, y, z. तो अपने एक्सिस पे वाइब्रेट करते हैं. वाइब्रेट करने की वजह से दे एक्वायर काइनेटिक एनर्जी. जब इनको हीट मिलता है तो अपने एक्सिस पे वाइब्रेट करते हैं, और वाइब्रेट करने की वजह से इनमें काइनेटिक एनर्जी आ जाती है, और काइनेटिक एनर्जी के आने की वजह से इनमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से जो बॉन्डिंग थी वो ब्रेक हो जाती है, वो लूज हो जाती है, और लूज होकर इस तरह से बॉन्डिंग हो जाती है, और बॉन्डिंग होने की वजह से भी बाद में बॉन्ड ब्रेक हो जाता है, फ्लेक्सिबल बॉन्ड बनता है, और फ्लेक्सिबल बॉन्ड बनने की वजह से ये जो स्टेट है सॉलिड का, वो सॉलिड का स्टेट स्लाइटली चेंज हो जाता है, और वो चेंज होता है किसमें? लिक्विड में. तो ये जो फ्यूजन है या फिर मेल्टिंग, एक ही बात हुई, फ्यूजन या मेल्टिंग दोनों एक ही बात हुई. तो ये मेल्टिंग की वजह से या फ्यूजन की वजह से इसमें क्या हो रहा है कि जो हमारा सॉलिड है, जो सॉलिड सब्सटेंस है, सॉलिड स्टेट ऑफ मैटर है, वो हीट एब्जॉर्ब कर रहा है, और हीट एब्जॉर्ब करेगा तो उसके मॉलिक्यूल अपने एक्सिस पे वाइब्रेट करेंगे, और वाइब्रेट करने की वजह से उनमें काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी. वो काइनेटिक एनर्जी लूजनिंग, उनके जो बीच में बॉन्डिंग है वो बॉन्डिंग को लूज करने में हेल्प करती है, और जैसे ही लूज होते हैं तो लूज होने की वजह से इनकी स्टेट चेंज हो जाती है, और वो स्टेट सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है. तो बेसिकली द रीजन बिहाइंड इट द फ्यूजन प्रोसेस, the solid substance consume, absorb the heat in form of energy, and after that it vibrate on their axis and acquire the kinetic energy, and it loses their intermolecular bonding, and it change their state from solid to liquid. Now
come to the another terms that. So now next term is evaporation. Evaporation, it is a process through which you already very know. In previous video we are also discussed about the evaporation and vaporization. Evaporation is, it is a process through which the liquid converted into gas. Liquid converted into gas. Liquid converted into gas, and through the process the liquid converted into water vapor at any temperature below condition hai, below its boiling point. So evaporation to us kaisi phenomena hai, surface phenomena hai. Surface phenomena, and it is also its cause cooling. Surface phenomena होने की वजह से ये cooling cause करता है, its cause cooling. Suppose ये summer season है. समर सीजन में ह्यूमन बॉडी थोड़ा सा उसको एयर नहीं मिलता है, तो फिर बॉडी में स्वेटिंग होनी शुरू हो जाती है, और स्वेटिंग होने की वजह से हम कुछ स्वेट एब्जॉर्ब टाइप्स के क्लॉथ वियर करते हैं इस सीजन में. तो वो होता क्या है कि कैसे स्वेटिंग होती है बॉडी में, कैसे स्वेटिंग होती है और कैसे हमारी जो क्लॉथ्स हैं, जो कॉटन्स के बने हुए हैं, वो कैसे हमारी बॉडी से जो स्वेट इवॉल्व हो रहा है, सेक्रीट हो रहा है, वो कैसे अब्जॉर्ब करता है, हमें थोड़ा सा रिलैक्स फील होता है, इसके पीछे ये इवेपोरेशन की वजह से ही होता है. अब रीजन क्या है इसके थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं. नाउ व्हाट इज द रीजन बिहाइंड इट, वी वियर द कॉटन क्लॉथ इन द समर सीजन एंड आफ्टर स्वेटिंग वी फील द रिलैक्स, वी फील द कूल ड्यू टू द इवेपोरेशन. अब इवेपोरेशन का मेन समझ लीजिए. इवेपोरेशन कभी नेल पे अगर कोई इथर या फिर एसीटोन या फिर हैंड पे एक्सीडेंटली कभी टच हो जाता है, पेट्रोल टच हो जाता है, तो वहां पे भी कूलिंग कॉज करता है. या तो आपका एसीटोन पेट्रोल जब भी नेल पे लगता है या हैंड में टच होता है तो हमें कूल फीलिंग होता है, और उस टाइम भी जब हमारा कॉटन क्लॉथ, जब हमें स्वेटिंग होती है बॉडी से, तो जो स्वेटिंग का जो वाटर होता है, सॉल्टी वाटर होता है, उसको एब्जॉर्ब जो करता है, तभी भी हमें कूलिंग फील होता है. तो जो इवेपोरेशन की फिनोमेना है, एक सरफेस फिनोमेना इंपॉर्टेंट है, ये सरफेस फिनोमेना है. उसके बाद इसके जो वाटर लिक्विड के मॉलिक्यूल होते हैं, ये जो लिक्विड के मॉलिक्यूल है, ये लिक्विड के मॉलिक्यूल क्या होते हैं, पहली बात तो ये समझिए कि जैसे सॉलिड के केस में हुआ है कि सॉलिड के मॉलिक्यूल को हमने हीट प्रोवाइड कराया, और जो हीट अब्जॉर्ब करने के बाद अपने एक्सेल वाइब्रेट करने के बाद हमें काइनेटिक एनर्जी आ गई, और काइनेटिक एनर्जी जो है उनके बीच के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, जो बॉन्डिंग है, जो टाइटली अरेंज थे, उसमें लूजनेस आती है. जैसे लूजनेस आती है तो पूरा जो बल्क में पूरा जो सॉलिड स्टेट है वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है. लिक्विड में कन्वर्ट होने के टाइम इनमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो सॉलिड के कंपैरिजन में लूज होता है. अब सॉलिड के कंपैरिजन में लूज हो रहा है तो इसमें क्या हो रहा है कि ये सराउंडिंग से ये एवरीथिंग वांट इंडिपेंडेंट फ्री, तो ये मॉलिक्यूल भी फ्री होना चाहते हैं. सॉलिड के केस में फ्री नहीं हो पाते, जैसे हीट मिलता है तो फ्री होना शुरू होते हैं, थोड़ा सा फ्री होते हैं तो वो लिक्विड में कन्वर्ट होते हैं. अब लिक्विड के मॉलिक्यूल के पास थोड़ा सा और एनर्जी मिल जाए, सराउंडिंग से एनर्जी मिल जाए, तो थोड़ा करके वो वेपराइज होते रहते हैं. ये इवेपोरेशन की फिनोमेना है. जब इनमें वेपराइज होते हैं, मतलब क्या हो रहा है, इसमें भी स्टेट चेंज हो रही है फ्रॉम लिक्विड टू गैस.
तो गैस की कंडीशन में क्या होता है, गैस गैस में देयर इज नो इंटर मॉलिक्यूलर फोर्स, नो इंटर मॉलिक्यूलर बॉन्डिंग बिटवीन द गैसेस मॉलिक्यूल. सो दिस इज द रीजन बिहाइंड इट. द टेम्परेचर एक इंपॉर्टेंट थिंग है. टेम्परेचर गेट, टेम्परेचर टेम्परेचर एब्जॉर्ब, टेम्परेचर एब्जॉर्ब by the absorbed by the molecule, by the liquid molecule, liquid molecule from special term hai from surrounding, surrounding from surrounding. ये जो लिक्विड के मॉलिक्यूल हैं इवेपोरेशन कैसे कर रहे हैं कि क्या करते हैं, टेम्परेचर एब्जॉर्ब बाय द टेम्परेचर कह सकते हैं, हीट कह सकते हैं, हीट एब्जॉर्ब बाय द लिक्विड मॉलिक्यूल्स, बाय द लिक्विड मॉलिक्यूल्स फ्रॉम सराउंडिंग. इस सराउंडिंग से तभी तो ये बिलो बॉइलिंग पॉइंट कोई सर्टेनिटी नहीं है कि कितना कितने पे ये इवेपोरेट कर जाएंगे, क्योंकि इनका बॉन्ड दो लिक्विड के मॉलिक्यूल हैं, इनके बीच का जो बॉन्डिंग होती है वो लूज बॉन्डिंग होती है, और लूज बॉन्डिंग होने की वजह से इनको थोड़ा सा और टेम्परेचर मिल जाए तो ये और इनकी बॉन्डिंग और लूज हो जाएंगे, और ये बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो था वो और लूज होने की वजह से ब्रेक हो जाता है, और जब ब्रेक हो जाएगा तो एनर्जी, जब एनर्जी अब्जॉर्ब करेंगे पर्टिकुलर जगह से, मान लीजिए यहां से एनर्जी अब्जॉर्ब किए ये कर रहे हैं, ये यहां से एनर्जी अब्जॉर्ब कर रहे हैं, तो एब्जॉर्ब करने की वजह से इनमें जो बॉन्डिंग होगी वो ब्रेक हो जाएगी, लूज हो जाएगी. अब लूज होने की वजह से ये मॉलिक्यूल फ्री हो जाएंगे, फ्री हो जाएंगे तो वो तो ऑलरेडी ये गैस में कन्वर्ट हो गए, तो गैस में कन्वर्ट जब ये गैस में कन्वर्ट होगी तो यहां पे इस एरिया में जो है वो कूलिंग इफेक्ट शो करेगा. तो क्या होता है कि कुछ जो लिक्विड होते हैं वो क्विक कूलिंग करते हैं. क्विक कूलिंग क्यों करते हैं, क्योंकि इनका नेचर होता है, इनके मॉलिक्यूल्स होते हैं सराउंडिंग में, जैसे ही एनवायरनमेंट के कांटेक्ट में आते हैं ये दे स्टार्ट वेपराइज, ये इवेपोरेट कर जाते हैं, इवेपोरेट होने की वजह से ये कूलिंग कॉज करते हैं, कॉज कूलिंग. और कूलिंग क्यों होता है, क्योंकि सराउंडिंग में जो सराउंडिंग का टेम्परेचर है, सराउंडिंग की जो हीट है वो तुरंत एब्जॉर्ब कर लेते हैं इंस्टेंटली. दिस फिनोमेना इज हैपन इंस्टेंटली ड्यूरिंग बाय द सर्टेन लिक्विड, दैट इज एसीटोन, पेट्रोल, पेट्रोलियम ईथर, दीज आर द सर्टेन लिक्विड्स विच शो द फिनोमेना ऑफ इवेपोरेशन. सो इवेपोरेशन इज अ सरफेस फिनोमेना एंड इट हैपन एट एनी टेम्परेचर. और सरफेस फिनोमेना इवेपोरेशन का हमारे डेली लाइफ में यूजर्स भी है, वेट क्लॉथ जो है ड्राई हो जाते हैं, और इवेपोरेशन प्रोसेस जो है इंक्रीज होता है इन द प्रेजेंस ऑफ स्पीड ऑफ विंड. स्पीड ऑफ विंड जितना बढ़ेगी इवेपोरेशन उतना बढ़ेगा, टेम्परेचर भी बढ़ता है, जितना टेम्परेचर बढ़ाएंगे उतना इवेपोरेशन बढ़ेगा. सो इन दिस वे सरफेस एरिया अगर बड़ा है तो सरफेस एरिया अगर बड़ा होगा, जितना बड़ा होगा उतना ज्यादा इवेपोरेशन होगा, सरफेस एरिया छोटा होगा तो जितना छोटा होगा उतना कम इवेपोरेशन होगा. सो दीज आर द पैरामीटर्स ऑफ इवेपोरेशन एंड वेरियस इंपॉर्टेंट पॉइंट्स. द मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ द इवेपोरेशन इज दैट टेम्परेचर एब्जॉर्ब, टेम्परेचर एब्जॉर्ब बाई द लिक्विड मॉलिक्यूल्स फ्रॉम द सराउंडिंग. टेम्परेचर को यहां पे ब्रैकेट में हम हीट लिख सकते हैं, हीट, हीट एब्जॉर्ब बाई द लिक्विड मॉलिक्यूल फ्रॉम द सराउंडिंग. सो इन दिस वे वी कैन कंक्लूड इट, द होल इवेपोरेशन प्रोसेस, द रीजन बिहाइंड इट द इवेपोरेशन प्रोसेस इज दैट टेम्परेचर एब्जॉर्ब बाई द लिक्विड मॉलिक्यूल फ्रॉम इट्स सराउंडिंग, from its surrounding, from its surrounding. So in this way we can conclude it, the process of evaporation. Now we'll discuss and another process, that is sublimation. Sublimation कई बार आप जान चुके हैं, कई बार आपको discuss करके बताया जा चुका है. Sublimation is a process through which after heating the solid it directly converted into some selective solids. On heating, they directly converted into gas state without reaching into liquid. And this phenomena is shown by the iodine and naphthalene ball, camphor, or these
ammonium chloride. These are the solids which directly converted into gas after heating. So now another, that is melting point and boiling point. Melting point and boiling point. Melting point and boiling point. So melting point mein, at the temperature at which, important point hai, temperature at which, ye zarur mention kariyega, which solid converting into liquid. Matlab ye कि मेल्टिंग पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है, एक टेम्परेचर को इंडिकेट करता है, टेम्परेचर एट विच सॉलिड कन्वर्टेड इनटू लिक्विड. ऐसा टेम्परेचर जिसमें सॉलिड कन्वर्ट होकर लिक्विड में चला जाए उसको बोलते हैं मेल्टिंग पॉइंट. तो मेल्टिंग पॉइंट एक सर्टेन डिग्री टेम्परेचर को रिप्रेजेंट करता है. फॉर एग्जाम्पल अगर आइस का मेल्टिंग पॉइंट देखेंगे तो कितना होगा, वो होगा 0 डिग्री सेंटीग्रेड. अगर आप आयरन का देखेंगे तो 1573 डिग्री सेंटीग्रेड जो होता है वो मेल्टिंग पॉइंट होता है किसका, आयरन का होता है. तो बॉइलिंग पॉइंट इसमें भी टेम्परेचर मेंशन करेंगे, कैसा टेम्परेचर कैसे करेंगे, टेम्परेचर एट विच लिक्विड converted into gas. एक ऐसा टेम्परेचर जिसपे लिक्विड कन्वर्ट होके गैस बन जाए उसको बोलेंगे हम बॉइलिंग पॉइंट. और बॉइलिंग पॉइंट, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है, वो होता है 100 डिग्री. अल्कोहल का कितना बॉइलिंग पॉइंट होता है, अल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट होता है 78 डिग्री सेंटीग्रेड. तो 78 डिग्री सेंटीग्रेड आपका होगा अल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट. सो इन दिस वे वी कैन डिस्कस अबाउट द सम वेरियस एस्पेक्ट ऑफ चैप्टर 1. अनदर पॉइंट वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट वीडियो. थैंक यू.